असलम आज मैं फिर हाजिर हुई हूँ एक जबरदस्त और यूनिक रेसिपी के साथ वो है मार्बल के तो बिना मैदे के और बिना सूजी के बिना अंडे के ये मैं बनाऊंगी तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं सबसे पहले मैं अजान को सुन लूंगी और बाद में शुरू करेंगे उतनी देर मैंने मोल्ड को तैयार कर लूंगी तो ये मोल्ड हमने तैयार कर लिया है इसको रख रखते हैं साइड पे अब लेते हैं ये बॉल बॉल में ये डालूंगी मैं कुकिंग ऑयल और ये चीनी शामिल की है मैंने एक कप और ये दो कप दो कप चीनी के शामिल कर दिए मैंने आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ा सा दो टेबल स्पून ज़्यादा डाल दें तो आप भी मिक्स करेंगे चीनी सादा चीनी मैंने ले के तो और पीस ली है लेनर में तो डेढ़ टेबल स्पून मैंने नींबू का जूस ये शामिल कर दिया तो अब एक कप दूध का शामिल करूँगी ना लेमन जूस डालने से ये थोड़ा सा फिक हो गया और दूध डालने से ठीक हो गया ये देखें माशाल्लाह से चीनी को अच्छे से छान के फिर डालें तो ये वनीला एसेंस ऐसे ये शामिल कर देंगे किसी भी स्टोर से और आसानी से मिल जाता है तो ये एक कप मैंने आटे का ले लिया तो वन टीस्पून मैंने बेकिंग पाउडर ले लिया ये डाल दिया हाफ टी स्पून मीठा सोडा ये भी डाल दिया तो अब इसको छान लेंगे जब इसे मिक्स करना है आटे को मैदे को तो एक ही तरफ से यह मिक्स करना है ये आधा कप दूध मैंने और ले लिया और ये चौथा कप चला गया चार कप में आटे के चले गए और ये दूध भी जो हमने भिजाया था डेढ़ कप से वो भी चला गया एक डेढ़ कप पूरा चला गया दूध कप ये बटर हमारा थोड़ा सा फिक के तो ये दूध थोड़ा सा और शामिल करेंगे चे पौने दो कप दूध का चला गया पौने दो कप दूध लगा इसे ये देखें माशाल्लाह से इसकी कंसिस्टेंसी इतनी होनी चाहिए तो अब ये मैंने बॉल ले लिया तो ये आधा इसमें शामिल कर लेंगे डाल लेंगे अब ले लेना है कोको पाउडर तो कोको पाउडर दो चम्मच दो खाने के चम्मच ये मैं डालूँगी ये छना हुआ है तो अब ये फिक्क हो जाएगा थोड़ा सा तो मैं दो चम्मच पानी डाल दूँगी तो अब मिक्स कर लेंगे ये मोड ले लेंगे जो हमने तैयार करके रखा था तो अब डालेंगे ये सबसे पहले चॉकलेट वाला अब डालेंगे दूसरा वो तो ऐसे ही एक के बाद दूसरा दूसरे के बाद पहला ऐसे ही शामिल कर लेंगे हम सारा ही जब तक बटर खत्म तो नहीं हो जाता इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसको लाइक कीजिएगा और बाहर की चीज़ कोई नहीं है जो इसमें गई है गर्मी जो चीज़ें भी हैं उसी में ये केक तैयार हो जाता है तो अब ले लेंगे ये माचिस की तीली माचिस की तीली लेने या ले लेने तो अब इसको न खींचेंगे बाहर से अंदर तक ऐसे और ये साफ़ करनी है हर बार साफ करनी है तीली जो है ना ये देखे माशाल्लाह से ज़बरदस्त अब पतीले को मैंने हीट होने के लिए रख दिया था पाँच मिनट पहले ही तो वो अच्छे से गर्म हो चुका है तो वो अब वो बड़े ध्यान से इसमें रख देंगे।, इस देंगे तो रख देना तो अब इसको ये ऊपर से मोटा सा कोई कपड़ा दे दें कि इसकी स्टीम जो है बाहर से ना निकले अंदर ही रहे तो अब इसकी आंच जो है वो दम वाली आंच कर देंगे चावलों को दम पे रखते हैं ना तो इतनी आंच करते हैं इतनी आंच करनी है हमने पैंतीस से चालीस मिनट तक इसे कुक करेंगे और टाइम ज़्यादा भी लग सकता है इसे कम भी लग सकता है तो चलिए फिर देखते हैं कितना टाइम लगता है इसे अब चालीस से पैंतालीस मिनट हो गए तो अब इसको देखते हैं देखें बिल्कुल माशा साफ़ है ये दो तीन जगह थे मैंने चेक किया है तो बिल्कुल छुरी साफ आ रही है तो अब ये हो तो ये निकाल लेते तो अब ये देखें मैंने निकाल लिया है तो अब इसको निकाल देते हैं इसमें, इसमें माशाल्लाह से ज़बरदस्त ये देखें अब ये सीधा कर लेते हैं ऐसे माशाल्लाह से ज़बरदस्त य ये बहुत फूला है और बहुत ही सॉफ्ट बन के तैयार हो गया ये प्लेट हमारी छोटी है तो इससे बता लेते हैं तो ये देखें माशाल्लाह से मैं काट के भी दिखाती हूँ तो अब ये देखें माशाल्लाह से ज़बरदस्त ये कैसे फूला है अच्छे से बहुत ही सॉफ्ट और ज़बरदस्त ये बन के तैयार हो तो आप इस रेसिपी को लाइक करें और चैनल पर नए होते सब्सक्राइब कर दें साथ ही बेल के बटन को प्रेस कर दें तो अपना और अपनी फैमिली मेम्बर का बहुत सारा ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी दुआ में याद रखना मिलते हैं फिर अगली नई वीडियो के साथ अल्लाह हाफिज़